हेलो गाइस, मैं हूं रोहन जायसवाल और आज मैं आपको बताऊंगा कि एक डीजल 4 स्ट्रोक इंजन कैसे वर्क करता है। तो पहले से स्ट्रक्चर देख लेते हैं। यहाँ पिस्टन होता है, एक कनेक्टिंग रॉड, एक फ्लाईव्हील, एक फ्यूल इंजेक्टर और 2 वेल्व्स। तो सबसे सबसे पहले वाली इसकी इनटेक स्ट्रोक में क्या होता है, ये पिस्टन नीचे आता है, ये देखिए यार नीचे आता है और ये वाली वेल्व खुलती है जिससे एयर अंदर आती है। और जैसे मैं पहली वीडियो में देखा था कि पेट्रोल इंजन में एयर और फ्यूल मिक्स आता है, पर इसमें खाली एयर आती है। यही डिफरेंस होता है एक मेन, कि इसमें खाली एयर आती है। फिर दूसरे कंप्रेसर स्ट्रोक में फ्लाईव्हील के इनर्शिया की वजह से ये दोबारा ऊपर जाता है और ये एयर को कंप्रेस करता है और उस एयर को वो इस तरह कंप्रेस करता है कि यहाँ एक हाई टेम्परेचर क्रिएट होता है। हाई टेम्परेचर डीजल के ऑटो इग्निशन टेम्परेचर को मीट हो जाता है और जिसकी वजह से यहाँ पे एक्सप्लोजन होता है और ये नीचे आता है। इस वाली स्ट्रोक को पावर स्ट्रोक कहते हैं। और लास्ट वाली स्ट्रोक में, एग्जॉस्ट स्ट्रोक में, ये अपने बर्निंग की वजह से दोबारा ऊपर आता है और ये एल खुलती है और ये जो बर्निंग के बाद हार्मफुल गैसें होती हैं वो निकल जाती हैं। और फिर ये सब प्रोसीजर दोबारा रिपीट होता है। फिर आइए देखते हैं दोबारा एक बार कि यहाँ जब देखा गया कि तो सबसे पहले ये पिस्टन नीचे आता है, यहाँ वैक्यूम होता है ये, और फिर वो एयर से सक करता है और ये वाला वेल्व बंद हो जाती है। फिर दूसरे स्ट्रोक में पिस्टन इनर्शिया की वजह से दोबारा ऊपर जाता है और एयर को कंप्रेस करता है। फिर यहाँ पावर स्ट्रोक होती है हाई टेम्परेचर की वजह से, और फिर यहाँ लास्ट वाली एग्जॉस्ट। तो यही प्रोसीजर बार बार रिपीट होता रहता है। अब आइएगा जिसे एक वीडियो फॉर्मेट में देखते हैं। ये देखिए गाइस, अगर हम वीडियो फॉर्मेट में देखें तो देखिए, तो कैसे कि सबसे पहले इनटेक हुआ, ये एयर को इसने अंदर सक किया और कंप्रेशन किया, कंप्रेशन से हाई टेम्परेचर क्रिएट हुआ और ये फ्यूल इंजेक्ट किया और ये देखिए धमाका हुआ, ये पावर स्ट्रोक और ये हार्मफुल गैसें बाहर निकल गई। ऐसा पावर धमाका क्यों होता है? क्योंकि वो एयर इतनी ज़्यादा कंप्रेस हो जाती है कि उसका टेम्परेचर बहुत हाई हो जाता है और डीजल का ऑटो इग्निशन से मतलब उस टेम्परेचर वो अपने आप ही इग्नाइट कर जाता है, अपने आप ही उसमें धमाका हो जाता है। तो उस टेम्परेचर को मीट कर जाता है, तो तभी यहाँ पे ये पावर स्ट्रोक बनती है। फिर ये हार्मफुल गैसेस बनती है, इन्हें बाहर निकाल देते हैं। देखिए इनटेक, ये हुआ कंप्रेशन, यहाँ फ्यूल इंजेक्ट किया और ये पावर स्ट्रोक। अब ये हार्मफुल गैसेस को बाहर निकालने के लिए